أهله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ رواه البخاري. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو دو عظیم نعمتیں عطا فرمائی ہیں، ایک وقت اور دوسری صحت. انسان کو اس دنیا میں اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا، عمل کے لیے اس دنیا میں بھیجا گیا ہے. عبادت اور عمل دونوں کے لیے انسان کے پاس وقت ہونا اور صحت کا ہونا بہت اہم ہے. انسان کو زندگی ملتی ہے تو جتنی زندگی ملی اتنا وقت اس کے پاس موجود ہوتا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ اگر اس کے پاس صحت بھی ہو، تندرستی بھی ہو، تو یہ اس کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہوگی. وقت ہوتے ہوئے صحت اور تندرستی نہ ہو تو وہ وقت اس کے لیے بیکار ہو جاتا ہے، اس کی زندگی اچھینن ہو جاتی ہے. اور دنیا میں رہتے ہوئے اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دنیا کی لذتوں سے اس کو فائدہ نہیں. دنیا میں خیر کے بہت سے کام ہیں جو وہ نہیں کر پاتا ہے، اس لیے کہ جسم، صحت، تندرستی ان سب میں کہیں نہ کہیں نقصان موجود ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وقت دیا ہے، جو تندرستی دی ہے، اس کا صحیح استعمال کرنا چاہیے. زندگی کب ختم ہو اس کا بھروسہ ہے، صحت اور تندرستی پر کب زوال آ جائے اس کا بھی کوئی وقت متعین نہیں. طاقتور سے طاقتور، صحت مند سے صحت مند انسان جھٹکے میں بستر پر آ جاتے ہیں، چلنے پھرنے کی طاقت بھی نہیں رہتی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی ختم ہو جاتی ہے. اور وہ افراد جن کا یہ خیال ہوتا تھا کہ وہ دنیا میں کئی سال تک جینے والے ہیں، جنہیں دنیا میں جینے کی تمنا تھی اور انہوں نے بہت سے لمبے لمبے پلان بنا رکھے تھے، دیکھتے ہی دیکھتے جسم سے ایسے ہوا نکل جاتی ہے کہ انہیں آخر وقت میں دنیا کے کسی چیز کے بارے میں بولنے کی فرصت بھی نہیں ملتی، نہ اپنے چاہنے والوں کے لیے کچھ کہہ سکتے ہیں، نہ اپنے مستقبل کے بارے میں کوئی وصیت کر سکتے ہیں، نہ خود آخر وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ اپنی زبان پر ادا کر سکتے ہیں. یہ دو ایسی چیزیں ہیں جس کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا، اس لیے ان دونوں چیزوں کے لیے انسان کو ہمیشہ تیار رہنا چاہیے. جب تک تندرستی ہے، صحت ہے، اس کو غنیمت جانتے رہے اور اس کا صحیح استعمال کرتے رہے. جب تک وقت ہے، زندگی ہے، حیات ہے، اس کو غنیمت جانتے رہے اور اس کا صحیح استعمال کرتے رہے. انسان کے پاس وقت کی بڑی قدروں کی مت ہے اور ہمارے پاس وقت کی قدروں کی مت کا احساس اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ہم ہمیشہ جس جگہ بھی ہوتے ہیں ہمارے پاس وقت کے لیے گھڑیاں ہوتی ہیں.
इंसान के पास घड़ी होती है, उसके हाथ में, उसके जेब में, उसके घर में, उसके मस्जिद में, उसके सफर में, किसी भी जगह जाए उसके लिए वक्त मुतय्यन होता है। सफर करना हो ट्रेन के लिए वक्त मुतय्यन है, बस के लिए वक्त मुतय्यन है, जहाज के लिए वक्त मुतय्यन है, हर चीज के औकात मुतय्यन कर दिए गए। उन औकात में ताखीर हो गई तो इंसान का नुकसान हो जाता है। तो इससे समझ में आता है कि इंसानी जिंदगी में वक्त की बड़ी अहमियत है। और ऐसा इंसान जो दुनिया के अंदर अल्लाह से गाफिल हो, बुराइयों के दलदल में फंसा हुआ हो, अल्लाह की नाफरमानी करता हो, नमाजों से भागता हो, मसाजिद की तरफ ना आता हो, खैर के काम का शौक ना हो, ऐसे इंसान को तो वक्त की अहमियत जानना बहुत जरूरी है। और खैर के काम के लिए कोई वक्त मुतय्यन नहीं, कोई वक्त मुतय्यन नहीं, कोई उम्र मुतय्यन नहीं। जब भी इंसान को वक्त मिले खैर का काम करने की कोशिश कर ले। एक मशहूर वाकया है, तकरीबन 80 साल की उम्र का एक बूढ़ा इंसान, उसको एहसास हुआ कि हमने जिंदगी तो बहुत लंबी गुजारी है, लेकिन बहुत से ऐसे खैर के काम हैं जो अल्लाह की कुछ करना चाहिए। 80 साल की उम्र हो गई तब भी खैर का पहलू उसके अल्लाह सामने मौजूद था। उसने सोचा कि आखिर वक्त में क्यों ना कुरान हिफ्ज कर दिया जाए, मस्जिद नबवी के अंदर कुरान पढ़ाने वालों में से एक कारी के पास पहुंचते हैं और कहते हैं मुझे कुरान सीखना है, हिफ्ज करना है। कारी साहब ने कहा आप कैसे सीखेंगे, आपकी उम्र तो 80 साल हो चुकी है। कहा नहीं, बस मुझे सीखना है, जितनी जिंदगी बाकी है मैं चाहता हूं कि जिंदगी में जब तक मौजूद रहूं खैर का काम करते रहूं, और खैर के काम में सबसे बेहतरीन काम सबसे बेहतरीन इंसान वो इंसान है जो कुरान सीखे और सिखाए। तो मुझे महसूस होता है कि कुरान पढ़ना पढ़ाना ये सबसे अच्छा काम है, यहां तो मैं चाहता हूं कि आप लोग भी अच्छा काम कर लो। कारी साहब राजी तो हो गए, उन्होंने कहा ठीक है कुरान दीजिए आप पढ़िए याद कीजिए। वो शख्स ने कहा मुझे पढ़ना नहीं आता है, मैं देखकर नहीं पढ़ सकता, ये तो और मुश्किल है। तो उन्होंने कहा कि मुझे बयान पढ़ना है, आप मुझे कुरान याद करा दीजिए। तो उसका तरीका ये निकाला गया कि कारी साहब एक आयत पढ़ते थे, उस एक आयत को वो बूढ़ा इंसान सुनता था, सुनकर उसको दोहराता रहता था। तो इस तरह से रोजाना का मामूल बन गया। तो तकरीबन 5 साल इसी हालत में गुजर गए, और 5 साल के बाद जब उसकी मैयत उसके घर से निकली है तो उस वक्त वह हाफिज़े कुरान था। 80 साल की उम्र का इंसान खैर का वो जज्बा, वो ये चाहता है कि मैं कुरान याद करूं और मरने से पहले पहले वह हाफिज़ बनकर दुनिया से आखिरत की तरफ चला जाता है। तो इंसान के खैर के लिए कोई वक्त मुतय्यन नहीं, कोई उम्र मुतय्यन नहीं। जब भी मौका मिले जब इरादा कर ले और अल्लाह ताला का नाम लेकर इखलास के साथ वो काम शुरू करे, अल्लाह ताला हमारी मदद करता है, वक्त की बड़ी कदर है। आज महसूस होता है कि आज हम दुनिया के अंदर मसरूफ हैं, कहीं पढ़ने में, कहीं पढ़ाने में, कहीं नौकरियों में, कहीं तिजारतों में। जब पूछा जाता है कि कौन से खैर के काम कर रहे, क्या नमाजों की पाबंदी हो रही है, नहीं। दो जोहर का वक्त, असर का वक्त ये हमारी दुकान का वक्त होता है, मगरिब दुकान के बंद करने का वक्त होता है, और ईशा की नमाज के वक्त जब हम घर पर पहुंचते हैं तो जोहर असर और मगरिब ईशा ये चारों नमाज हम बाजमात एक साथ पढ़ लेते हैं।
अपने साथियों को बुला लेते हैं और एक साथ मुकम्मल तौर पर नमाज अदा करते हैं, या कम से कम दोहा और असर की नमाज हम नहीं पढ़ सकते, हम बाद में पढ़ लेते हैं। हमें इतना तो पता है कि हमारी नौकरी एक महीने एक साल की नहीं, हम अगर नौकरी करेंगे, दुकान पर बैठेंगे, किसी स्कूल में पढ़ाएंगे, किसी कॉलेज में पढ़ाएंगे, किसी कंपनी में काम करेंगे, 5 साल 10 साल हो सकता तो 50 साल भी हो, जब तक ये जिंदगी है, दुकान है हमारी अपनी है, तो हमेशा के लिए हम पढ़ना है। तो अगर कोई इंसान कम से कम 30 साल भी अगर नौकरी करता है, 30 साल वो तिजारत करता है, और 30 साल का उसका तरीका उसके औकात वही है, अंदाजा लगा कि 30 साल तक ये दोहा अक्सर मगरिब कैसे होगी। अगर वो 30 साल तक मुसलसल इतनी नमाज में कोताही करता रहता है तो जिंदगी में कहां उसने खैर का काम किया, कितनी नमाज है उससे फौत भी। तो इंसान दुनिया की मजबूरियत में उसको ऐसा महसूस हो रहा है कि हम बहुत ज्यादा बिजी हैं, वक्त नहीं है हमारे पास नमाज के लिए, हमारे पास तिजारत में इतना ज्यादा वक्त लगता है कि मतलब वक्त खत्म हो जा रहा है। अब नमाज के लिए इबादत के लिए हम वक्त नहीं निकाल सकते, जबकि अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने तुमको जो वक्त दिया है ये वक्त असल इबादत के लिए, इबादत करने के बाद अगर वक्त बच जाए तब जाके आप तिजारत करो, तब जाके आप नौकरी करो, असल जो वक्त दिया गया है वह इबादत के लिए। अल्लाह ताला ने वक्त तो बहुत दिया है, 24 घंटे का वक्त हमारे पास मौजूद है और नमाजें 5, पूरे वक्त को इबादतों से घेर कर रख दिया कि हर 10 मिनट में, हर 20 मिनट में, हर आधे घंटे में नमाजें पढ़ते रहे, सिर्फ 5 नमाजें मुतय्यन कर रखी हैं और वो भी रकात की तादाद भी कम, कहीं 2 कहीं 3 और कहीं 4, दिन भर में 20-20 रकात है, फजर में 20 रकात है, दोहर में 20 रकात है, असर में 20 रकात है, अगर ऐसी फर्ज हुआ करती तब अंदाजा होगा। 2, 3 और 4 रकातें मुतय्यन कर रखी हैं और वक्त है 24 घंटे का, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की फितरत के मुताबिक, इंसान की जिंदगी के हिसाब से इबादतें भी उनसे करवाई, इबादतों के बाद उनको कुछ आजादी दे दी, आप अपने पेट के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपनी जिंदगी के लिए कोई वक्त निकालो। लेकिन ऐसा ना हो कि दुनिया के लिए वक्त निकालते निकालते ये 5 वक्त की नमाजों को ही अपनी जिंदगी से खत्म कर दे। तो नबी फरमाते हैं नियामतान मकबूर फीहिमा कसीरुन मिनन नास, 2 ऐसी नियामतें हैं जिसमें बहुत ज्यादा कोताही हो रही है, बहुत ज्यादा वक्त के शिकार है लोग, उसमें से पहली है सेहत और दूसरी है वक्त। जो वक्त हमको खाली मिलता है, जो वक्त हमारे पास मौजूद है, ये दोनों चीजों के अंदर हम गफलत का शिकार है, कोताही करते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी ताकीद फरमाई है कि जब भी हम सुबह उठते हैं तो ये तय कर लें कि पता नहीं हमारी शाम होने वाली है या नहीं होने वाली। इधर हम से सभा, और जब शाम हो जाए तो आप सुबह का इंतजार न करो, इसलिए कि नहीं पता कि सुबह होगी कि नहीं होगी। कई लोगों को हमने अपनी आंखों से देखा है, हमारे घरों के अंदर के भी बहुत से लोगों को देखा है, पड़ोस के घरों में भी देखा है, दोस्तों में भी, रिश्तेदारों में भी देखा है कि फला शख्स अभी हम उनसे मुलाकात करके आए, उनके साथ हम बैठकर खाना खाए हुए थे, हम तो मौजूद हैं, उनके पास भी अभी उम्र बहुत नजर आती थी, सेहत बहुत अच्छी दिखाई देती थी, अचानक मालूम हुआ कि उनकी आंखें बंद हो गई, शुगर ज्यादा हो गया, बीपी बढ़ गई, अचानक अटैक आ गया और इस दुनिया से रुखसत हो गए, कुछ नहीं कर सकते। उसके बाद ना उनको कलिमा पढ़ने का वक्त मिला, ना किसी नमाज के लिए। तो किसी को वक्त नहीं है,
बच सकती है। इसलिए हर इंसान को हमेशा अल्लाह ताला की इबादत के लिए खैर के काम के लिए तैयार रहना चाहिए और अल्लाह से दुआ करना चाहिए अल्लाह ताला हमें खैर के काम की तौफीक अता फरमाए, बुराइयों से महफूज रखे। बुराई करते हुए अल्लाह ताला को याद करे, इत्तकिल्लाह हैथु मा कुंत, जिस जगह भी अल्लाह से डरते रहे। घर में है तो भी अल्लाह से डरे, बाहर है तब भी अल्लाह से डरे, कोई भी कदम उठा रहे वहां भी अल्लाह से डरे, खरीदो फरोख्त कर रहे वहां भी अल्लाह से डरे, तिजारत करते हैं वहां भी अल्लाह से डरे, नौकरी करते हैं वहां भी अल्लाह से डरते रहे। अल्लाह का खौफ हमेशा दिल में होना चाहिए। अल्लाह का खौफ दिल में रहेगा तो दिल मुत्तकी होगा, इंसान पर इंतजार रहेगा, बुराइयों से नफरत होती चली जाएगी। बुराइयों से नफरत भी इबादत है, बुराइयों से दूरी भी इबादत है। जहां नेकियां करना इबादत है वहीं बुराइयों से बचना भी इबादत है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आते हैं, कहते हैं या रसूलल्लाह, क्या कोई इंसान जिना ना करे, कोई इंसान जिना ना करे ये सवाब का काम है? तो नबी ने कहा क्यों नहीं, अगर वो जिना करता था तो क्या ये गुनाह नहीं है? कहा जब वो बुराई करता तो वो गुनाह है, तो बुराई से बचता है तो उसने नेकी का काम क्यों नहीं है? इसे समझ में आता है कि नेकी करना भी सवाब और गुनाह से बचना भी सवाब, तो हमको ये दोनों भी काम करने हैं। नेकियों में कसरत से आगे बढ़ना है और बुराइयों में कसरत से शिद्दत के साथ पीछे हटते जाना है। अल्लाह ताला से दुआ करना है अल्लाह ताला हमें ऐसी हालत में दुनिया से मौत अता फरमाए। वा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व